हेलो बच्चों, तो टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट लॉग ऑन टू एक्सेस चैप्टर सेकंड। इन दिस वी हैव फर्स्ट टॉपिक एज डेटाबेस। सो डेटाबेस इज बेसिकली अ कंप्यूटर बेस्ड रिकॉर्ड डेटा और इंफॉर्मेशन कीपिंग सिस्टम। एंड दिस डेटा इज रॉ अनऑर्गेनाइज्ड फैक्ट्स एंड एंटिटीज रिलेवेंट टू द यूजर नीड टू बी प्रोसेस्ड such as digital representation of text, numbers, graphical images or sound. So in database, we can record data, information, and we just keep them in an organized way or unorganized way. And database is a collection of records stored in a computer in a systematic way, in a system like one after another. And that a computer program may consult it to answer questions. Such as consider the names, telephone numbers, address of the relatives, etc. We can consider these examples such as name of the names, contact names, telephone numbers, addresses of anybody, or we can say of our relative. These contain a record or a database. You may have recorded this data in an indexed address book, or you may have stored it on a drive, hard drive. Using application software such as Microsoft Access or OpenOffice.org. Database can be created with the help of structure. So you can store this data, means the name, telephone numbers, addresses in an index address book, or you may have stored in on a drive, hard drive also. And using application software such as Microsoft Access, OpenOffice.org, these are the things you can use. And database can be created with the help of given structure. This is the structure: character, field, then we have record, then we have file, then we have database. This is the structure of database. Then we have three things here, such as information database we just discussed. Information, when data is processed, organized, structured or presented in a given context so as to make it useful is called information. So when data is processed, okay, it is processed and it is organized, structured and presented in such a way we just give taking an useful information from it. Okay, that is useful to us. That is called information. Then there is a term character. So the value or data are in the form of letter, number or special character. The values, जो भी values होंगी या data होगा, letters की form में, numbers की form में, special characters में, ये सारी चीजें character के अंदर आती हैं। Then we have file. File is a collection of related record. Related record का collection होती है file. Next, database management system. Short form होती है DBMS. And it is a collection of programs that enable user to create, मेंटेन डेटाबेस एंड कंट्रोल ऑल द एक्सेस टू द डेटाबेस। ये क्या करता है, कलेक्ट करता है प्रोग्राम को जो अनेबल करता है यूजर को क्रिएट करने के लिए या मेंटेन करने के लिए डेटाबेस को, एंड ये कंट्रोल करता है सारे एक्सेस टू द डेटाबेस। एंड इट इज अ कंप्यूटर बेस्ड रिकॉर्ड कीपिंग सिस्टम। कंप्यूटर बेस्ड रिकॉर्ड होता है ये, और ये अपने पास पूरा लाइक पूरा सिस्टम रिकॉर्ड करके रखता है। देन द प्राइमरी गोल ऑफ डीबीएमएस इज to provide an environment that is both convenient and efficient for user to retrieve and store information. जो primary goal होता है DBMS का, ये हमें एक ऐसा environment provide करता है जो convenient भी होता है और efficient भी होता है user के लिए, कि हम वहाँ से data भी ले सकते हैं, store भी कर सकते हैं। And it act as an interface between the application program and the data stored in the database. Then DBMS, Database Management System, is a software package. ये एक सॉफ्टवेयर पैकेज होता है that manages database, जो डेटाबेस को मैनेज करता है। और यहाँ पे कुछ डेटाबेसेस के नाम है बच्चों, ये कुछ डेटाबेसेस के नाम है, MySQL, Ingres, MS Excel, famous databases हैं। Then DBMS is actually a tool that is used to perform any kind of operation on data in database. It's a tool, it's a kind of a tool that we use to perform any kind of operation. कोई भी operation आपको perform करना है तो आप कर सकते हो. After that, it is also maintain data consistency,
इन केस ऑफ मल्टीपल यूजर। डेटा कंसिस्टेंसी भी आपकी मेंटेन करके रखता है, अगर बहुत सारे यूजर्स यूज कर रहे हैं तब। देन टाइप ऑफ डेटाबेस, सो यहाँ पे दो तरीके के डेटाबेस होते हैं, एक तो बोल सकते हो आप सिंगल फाइल और फ्लैट फाइल, दूसरा होता है मल्टी फाइल रिलेशनल स्ट्रक्चर डेटाबेस। सो सिंगल फाइल या फिर फ्लैट फाइल डेटाबेसेस होते हैं दैट स्टोर्स डेटा इन प्लेन टेक्स्ट फाइल विद ईच लाइन ऑफ टेक्स्ट टिपिकली होल्डिंग वन रिकॉर्ड। ये क्या करते हैं, ये स्टोर करते हैं डेटा को एक ही प्लेन टेक्स्ट फाइल में विद ईच लाइन ऑफ टेक्स्ट, हर लाइन ऑफ टेक्स्ट में, और ये टिपिकली होल्ड करते हैं रिकॉर्ड को भी, वन रिकॉर्ड। एंड डेलिमिनेटर्स सच एज कॉमास और टैब्स सेपरेट फील्ड। सो जो डेलिमिनेटर्स हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं वो कॉमास होंगे, टैब्स हो सकते हैं जो आपकी फील्ड को सेपरेट करेंगे। एंड अ फ्लैट फाइल डेटाबेस यूजेज अ सिंपल स्ट्रक्चर, फ्लैट फाइल डेटाबेस एक सिंपल स्ट्रक्चर यूज करता है एंड अनलाइक अ रिलेशनल डेटाबेस कैन नॉट कंटेन मल्टीपल टेबल्स एंड रिलेशंस। तो ये एक सिंपल स्ट्रक्चर होता है, रिलेशनल डेटाबेस की तरह ये कंटेन नहीं करता बहुत सारी टेबल्स या फिर रिलेशंस, ठीक है। तो ये हो गया आपका फ्लैट फाइल डेटाबेस। देन वी हैव रिलेशनल डेटाबेस। रिलेशनल डेटाबेस कंटेन मल्टीपल टेबल्स ऑफ डेटा, मल्टीपल बहुत सारी टेबल्स ये यूज करता है। और टेबल्स क्या होती है, टेबल्स आर द कॉम्बिनेशन ऑफ रोज एंड कॉलम दैट रिलेट टू ईच अदर थ्रू स्पेशल की फील्ड। ये रिलेट करता है टू ईच अदर, एक दूसरे के साथ एक स्पेशल की फील्ड के थ्रू। एंड दी डेटाबेसेस आर मोर फ्लैक्सिबल देन फ्लैट फाइल स्ट्रक्चर, फ्लैट फाइल स्ट्रक्चर से ज्यादा फ्लैक्सिबल होते हैं ये, ठीक है। एंड प्रोवाइड फंक्शनैलिटी फॉर रीडिंग क्रिएटिंग अपडेटिंग एंड डिलीटिंग डेटा, और ये सारी फंक्शनैलिटी आपको यहाँ पे मिल जाएगी इजिली। देन रिलेशनल डेटाबेसेस यूज स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज एज स्टैंडर्ड यूजर एप्लीकेशन दैट प्रोवाइड्स एन ईजी प्रोग्रामिंग इंटरफेस फॉर डेटाबेस इंटरैक्शन। तो ये जो क्या करता है, स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज यूज करता है स्टैंडर्ड यूजर एप्लीकेशन, जो प्रोवाइड करेगा ईजी प्रोग्रामिंग इंटरफेस आपको डेटाबेस इंटरैक्शन के लिए। नेक्स्ट इज द एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ डीबीएमएस। हर चीज की एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस होती है बच्चों। इसके एडवांटेजेस हैं जैसे कि ये आपको प्रोवाइड करेगा इफिशेंट और रिलायबल मेथड्स डेटा रिट्राइवल के लिए, ये फैसिलिटेट करता है रिडक्शन ऑफ डेटा रिडंडेंसी और एलिमिनेट भी करता है मल्टीपल कॉपीज ऑफ सेम डेटा। जैसे आपने कई कॉपीज बना रखी हैं अलग अलग जगह पे, तो ये क्या करेगा, उसको रिड्यूस करेगा, एलिमिनेट करेगा। ये इंक्रीज करते हैं एफिशिएंसी, स्पीड, फ्लेक्सिबिलिटी, सर्च करना हो आपको, एक्सेस करना हो कोई भी इंफॉर्मेशन, द सेविंग टाइम एंड एनर्जी। अगर आप कोई भी चीज सर्च कर रहे हो तो आपका टाइम सेव हो रहा है, राइट। सो यू आर सेविंग योर टाइम देयर एंड योर एनर्जी एज वेल। देन वी हैव डीबीएमएस फैसिलिटेट्स शेयरिंग ऑफ डेटा अमंग डिफरेंट यूजर्स बेस्ड ऑन देयर इंडिविजुअल नीड्स। ओके, सो हर किसी की नीड अलग होती है। अगर आप कुछ भी काम कर रहे हो बच्चों, आप अलग नीड से कर रहे हो, अगर वही काम कोई और करेगा तो वो अलग नीड से कर सकता है। सो इट्स फैसिलिटेट ऑल द इंडिविजुअल नीड्स, ठीक है। देन इन डीबीएमएस द डेटा एडमिनिस्ट्रेटर हैव अ कंप्लीट कंट्रोल ओवर द डेटाबेस, पूरा कंट्रोल रखता है एंड एंश्योर दैट डेटा इज एक्सेस्ड ओनली बाय द ऑथराइज्ड यूजर। अगर आप एक ऑथराइज्ड यूजर हो तभी आप एक्सेस कर सकते हो। डीबीएमएस आल्सो सपोर्ट द डेटा इंटीग्रिटी एट इज एंश्योर्स दैट द स्टोर डेटा फॉलोज द कस्टमाइज स्टैंडर्डाइज ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन। सपोज द मैक्सिमम मार्क्स ऑफ एन एग्जामिनेशन आर सेट टू 100 एंड यू कैन हैव रूल्स टू मेक श्योर दैट डेटाबेस एक्सेप्ट द नंबर ओनली बिटवीन रेंज फ्रॉम अ पर्टिकुलर रेंज, सो यू कैन यूज दैट इंटीग्रिटी ऑल्सो। And these are short points such as data redundancy, remove inconsistency, sharing data, better security, integrity, independence, easy enforcement of standards, provide backup and recovery. So these are all the advantages. Now disadvantages, थोड़ा complex होता है, complexity is there, like आपको पहले से सीखना पड़ेगा how you can handle database. Then you have economics, then you have security, then
डिफिकल्ट टू मेंटेन इंटीग्रिटी। कभी कभी क्या होता है कि आप इंटीग्रिटी मेंटेन नहीं कर पाते डेटाबेस के थ्रू, देन ट्रेनिंग्स आर रिक्वायर्ड। वही चीज है, हर कोई डेटाबेस को एक्सेस या फिर यूज नहीं कर सकता, ट्रेनिंग्स आर रिक्वायर्ड टू यूज डेटाबेस। नाउ डेटाबेस स्टोरेज, डेटाबेस में चीजें स्टोर कैसे होती है। फर्स्टली वी हैव अ डेटा फाइल, डेटा फाइल्स के बाद टेबल्स क्रिएट होती हैं, टेबल्स के बाद एक रिकॉर्ड बनता है, रिकॉर्ड के बाद फील्ड्स, एंड फील्ड्स के बाद डेटा टाइप। सो डेटा डेटाबेस फाइल्स क्या होती है, सो द मेन फाइल दैट कंसिस्ट ऑफ द एंटायर डेटाबेस एंड इट इज सेव टू योर सेकेंडरी डिवाइस। ये मेन फाइल होती है जो कंसिस्ट करेगी आपका पूरा डेटाबेस, और ये सेव कहाँ होती है, आपकी सेकेंडरी डिवाइस, जो भी आपका सेकेंडरी डिवाइस होगा वहां पे जाके सेव हो जाएगी। देन टेबल, अ टेबल इज अ कलेक्शन ऑफ ऑर्गेनाइज इनटू रिकॉर्ड्स एंड फील्ड्स अबाउट अ स्पेसिफिक टॉपिक। ये वैसे टेबल्स को हम बोल सकते हैं रोज और कॉलम्स का कॉम्बिनेशन होता है, और ये क्या करता है, ऑर्गेनाइज करता है आपके रिकॉर्ड्स और फील्ड्स को एक स्पेसिफिक टॉपिक के रिलेटेड। देन रिकॉर्ड, ये कलेक्ट करता है, कलेक्शन ऑफ फैक्ट्स रिफरिंग टू अ सिंगल एंटिटी, ऑब्जेक्ट और अ पर्सन, इट इज रिप्रेजेंटेड एज अ रो एंड रेफर्स ए टपल। हम रिकॉर्ड्स को टपल भी बोल सकते हैं, और रिप्रेजेंट होता है रोज के ही थ्रू, ठीक है। सिंगल एंट्री हम यूज करते हैं यहाँ पे लाइक फॉर ऑब्जेक्ट और अ पर्सन। देन वी हैव फील्ड, फील्ड्स आर डिफरेंट कैटेगरी विद इन अ टेबल, ये डिफरेंट कैटेगरीज होती हैं टेबल के अंदर ही, एंड टेबल कंटेन्स मल्टीपल फील्ड्स। टेबल क्या करती है, मल्टीपल फील्ड्स कंटेन करती है, ठीक है। डेटा टाइप का मतलब, और यहाँ पे लास्ट फील्ड है डेटा टाइप, डेटा टाइप का मतलब है किस तरह की वैल्यू आप यूज कर रहे हो, इंटीजर वैल्यू यूज कर रहे हो, फ्लोट वैल्यू यूज कर रहे हो, ठीक है। तो किस तरह का आप डेटा यूज कर रहे हो उसके अंदर। देन डेटाबेस ऑब्जेक्ट्स, डेटाबेस एंड एक्सेस आर कंपोज ऑफ फोर ऑब्जेक्ट्स, चार ऑब्जेक्ट्स होते हैं, टेबल, क्वेरीज, फॉर्म्स एंड रिपोर्ट्स। Together, these objects allow you to enter, store, analyze and compile your data however you want. आप enter करा सकते हो, store करा सकते हो, analyze करा सकते हो और compile भी करा सकते हो, जैसे भी आपको चाहिए। जैसे यहाँ पे tables हैं, tables क्या होती है, set of related data। उसके बाद हम forms बना सकते हैं, forms user friendly interfaces होते हैं for entering and viewing data। आप कोई भी data enter कर सकते हो, view कर सकते हो easily। Then we have queries, data resulting from questions you ask of one or more tables, ठीक है, ये क्वेश्चन से आता है और आप एक या एक से ज्यादा टेबल्स के थ्रू क्वेरीज फॉर्म कर सकते हो। देन वी हैव रिपोर्ट्स, फॉर्मेटिंग समरीज ऑफ डेटा सुटेबल फॉर प्रिंटिंग, फॉर्मेटिंग जो समरीज होती है ना बच्चों, जैसे आपने कुछ भी डेटाबेस बनाया, अब आपको थोड़ी सी ही समरी चाहिए, यू आर नॉट गोइंग टू लर्न थिंग्स इन डीप, डीप में आपको नहीं जाना, आपको सिर्फ मेन मेन चीजें पता करनी है, लाइक अ समरी, सब आप रिपोर्ट्स का यूज कर सकते हो, ठीक है। सो दीज आर द फोर ऑब्जेक्ट्स ऑफ डेटाबेस। देन टेबल्स, सो इन एक्सेस ऑल डेटा इज स्टोर इन टेबल्स, एक्सेस में सारा जो डेटा है वो टेबल्स में स्टोर होता है। देन विच पुट टेबल इन अ हार्ट ऑफ एनी डेटाबेस, टेबल्स आर ऑर्गेनाइज into vertical column and horizontal row. Vertical columns होते हैं, जैसे यहाँ पे columns हैं ID, first name, these are the columns, ठीक है। और rows में जैसे one, पूरा जो आपका एक ही particular fields के बारे में है, जैसे first name, जैसे ID किसी की one है, तो पूरा जो data है किसी particular person के बारे में। And in Excel, row and columns are refers to as record and fields. A field is more than just a column. एक field कॉलम से ज्यादा होती है, एंड इट्स अ वे ऑफ ऑर्गेनाइजिंग इंफॉर्मेशन बाय द टाइप ऑफ डेटा। ये वे होती है ऑर्गेनाइज करने के लिए इंफॉर्मेशन, किस तरीके का आप डेटा यूज कर रहे हो, एंड एवरी पीस ऑफ इंफॉर्मेशन विद इन द फील्ड इज ऑफ द सेम टाइप। जो हर पीस ऑफ इंफॉर्मेशन होती है फील्ड के अंदर वो एक ही तरीके की होती है। फॉर एग्जाम्पल, एवरी एंट्री इन अ फील्ड कॉल्ड फर्स्ट नेम, हर एंट्री जो फील्ड के अंदर होती है उसे हम फर्स्ट नेम, यहाँ पे देखो यहाँ पे हमारा फर्स्ट नेम है, देन लास्ट नेम है ना, तो ये फील्ड्स है। ओके, स्ट्रीट एड्रेस, तो इसके अंदर एड्रेस है, मतलब उस फील्ड के अंदर उससे रिलेटेड डेटा ही है। आपको एड्रेस के अंदर नेम या फर्स्ट नेम या लास्ट नेम नहीं मिलेगा, सिटी के अंदर नेम नहीं मिलेगा, सिर्फ फर्स्ट नेम और लास्ट नेम में आपको नहीं मिल रहा है, फर्स्ट नेम में फर्स्ट नेम और लास्ट नेम में लास्ट नेम। देन
एमएस एक्सेस, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस इज द मोस्ट पॉपुलर आरडीएमएस दैट कम्स एज अ पार्ट ऑफ माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस सूट। आरडीएमएस रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम होता है, ये बहुत पॉपुलर होता है। एंड डेटाबेस इन एक्सेस आर सेव्ड विद द एक्सटेंशन .accdb, ये इसकी एक्सटेंशन होती है बच्चों, जिससे ये सेव होता है। आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कि आपने माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस में वर्क किया अगर ये एक्सटेंशन है वहां पे। वो डेटाबेस इन एक्सेस आर कंपोज ऑफ फोर मेन ऑब्जेक्ट्स, राइट, एंड फोर मेन ऑब्जेक्ट्स हम पढ़ चुके हैं, और ये अलाउ करते हैं एंटर करना, स्टोर करना, एनालाइज करना और कंपाइल करना सारा डेटा, ठीक है, ये सारी चीजें ये हमें अलाउ करते हैं। अब हम इसको ओपन कैसे करेंगे, ठीक है, सबसे पहले आप इसको डाउनलोड करेंगे, डबल क्लिक करेंगे ओपन हो जाएगा। कुछ भी चीज आपको क्रिएट करनी है, यू हैव टू पिक अप एम्प्टी डेटाबेस। उसके बाद आप यहाँ पे टेम्पलेट देख सकते हैं, डिफरेंट टेम्पलेट्स हैं, ठीक है, कॉन्टेक्ट्स, इश्यूज, इवेंट्स, और आपको राइट साइड में मिल जाएगा रिसेंटली ओपन डेटाबेस, जिस पे भी आपने रिसेंटली वर्क किया होगा वो आपको राइट साइड में मिल जाएगा, ओके। देन एमएस एक्सेस विंडो, इस तरीके से आपकी विंडो अपीयर होती है, जो ये है सबसे ऊपर जो बटन दिखाया हुआ है इसको ऑफिस बटन बोलते हैं। देन नीचे जो है चीजें देख सकते हो, ऑब्जेक्ट टाइप, टेबल्स है, क्वेरीज, फॉर्म, रिपोर्ट्स, मैक्रोस, ठीक है, मैक्रो 1 2, ये ऑब्जेक्ट्स के अंदर आएंगे, ओके। उसके बाद ये क्विक एक्सेस टूल बार्स है, ये वाली चीजें। उसके बाद जब आप मेन बॉडी पे आओगे तो ये ओपन ऑब्जेक्ट्स हैं, जैसे होम स्क्रीन, कस्टमर्स, सप्लायर्स, ये डिफरेंट आपके टेबल्स, फॉर्म है, ये नेविगेशन पेन है। नीचे सबसे नीचे स्टेटस है, क्लोज ऑब्जेक्ट राइट साइड में है, और ये जहाँ पे सारी चीजें हैं, होम टैब, क्रिएट, एक्सटर्नल डेटाबेस टूल, एक्रोबैट, ये क्या, ये सब एक कॉम्बिनेशन जो है इसको हम कहेंगे रिबन, रिबन जो सारी चीजें यहाँ पे, ठीक है। देन हम एक डेटाबेस कैसे क्रिएट कर सकते हैं, सो फॉलोइंग आर द स्टेप्स, वी हैव टू फॉलो दीज स्टेप्स। स्टेप 1, क्लिक करोगे ब्लैंक डेस्कटॉप डेटाबेस ऑप्शन पे, देन टाइप करोगे नेम ऑफ द डेटाबेस इन द फाइल नेम टेक्स्ट बॉक्स, नेम आप जो भी नेम होगा वो टाइप करोगे। उसके बाद क्लिक करोगे ब्राउज बटन पे नेक्स्ट टू द फाइल नेम टेक्स्ट बॉक्स एंड चूज अ लोकेशन फॉर द डेटाबेस। क्लिक करोगे ब्राउज बटन पे, उसके बाद नेक्स्ट फाइल पे जाके नेम दे दोगे टेक्स्ट बॉक्स में और चूज कर लोगे लोकेशन जो भी आपकी डेटाबेस की होगी। उसके बाद आप क्लिक करोगे क्रिएट बटन पे, देन ब्लैंक डेटाबेस क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद आप एक्सेस कर सकते हो और क्रिएट कर सकते हो डेटाबेस विद इन अ एम्प्टी टेबल नेम टेबल, ठीक है। इस तरीके से पहली टेबल आपकी टेबल 1 बन जाएगी, आप इसको रीनेम भी कर सकते हो। नाउ लाइक हाउ वी कैन एक्सेस द डेटा, सो फर्स्ट यू हैव टू क्लिक ऑन ब्लैंक डेवलप डेटाबेस, देन दिस विल बी क्रिएटेड, देन यू हैव टू नेम दिस फाइल एंड देन click on the create option, then your database will be created. How you can view of a table, so we can work on a table in two design, two views, design view and data sheet view. Design view, in the design view of the table you can enter the field name, their data type and descriptions also. You can also set the field properties. The design view window is divided into two panes, field grid pane and field property pane. Okay, there are two panes. So field grid pane is used for entering field names and their data types. You can also give an optional description about each field in this pane. Field property pane. Field property pane is used to say properties for the field in the table. Okay. Then we have data sheet view. You can use the data sheet view to enter the data in the table. When you double click the table name in the database window, the table open in the data sheet view. Okay, you have to double click. The same procedure is follows to open other folders as well. The tables open in the data sheet view. In this way, you can see the field grid pane and field property pane as well. This is a field grid pane. You can see here auto number, short
टेक्स्ट, डे टाइम, नंबर, शॉर्ट टेक्स्ट एंड दीज आर द फील्ड प्रॉपर्टी पेज, ठीक है, जो भी आप उसके अंदर लिख रहे हो। जैसे कि मैंने फील्ड साइज में 255 लिखा और टेक्स्ट अलाइनमेंट में मैंने जनरल लिखा, तो ये सारी क्या ये प्रॉपर्टीज आ जाएंगी, ठीक है। उसके बाद ये दोनों चीजें आपकी इसमें आ रही है डिजाइन व्यू में। उसके बाद डेटा शीट व्यू में एक डेटा रिप्रेजेंट होगा, जैसे ई ई नंबर है, ई नेम है, डेट ऑफ बर्थ, ये सारा डेटा शीट व्यू, ओके। तो डेटा शीट व्यू में आप डेटा ऑर्गेनाइज व्यू में दे सकते हो, उसमें डेटा टाइप भी आता है डिजाइन व्यू, किस तरीके का डेटा वर्क यूज कर रहे हो। देन स्विचिंग बिटवीन व्यूज, यू कैन क्विकली स्विच फ्रॉम वन व्यू टू अनदर बाय द फॉलोइंग ईदर ऑफ टू ऑप्शंस। यहाँ पे देख सकते हो आप दो ऑप्शन दिए हुए हैं, डेटा शीट व्यू एंड डिजाइन व्यू, ठीक है। या तो आप फाइल पे जाके इन पे क्लिक कर दो व्यूज के अंदर जाके, या फिर इन आइकन्स पे क्लिक कर सकते हो। द फर्स्ट आइकन डिपिक्टिंग द डेटा शीट व्यू, सेकंड आइकन डिपिक्टिंग द डिजाइन। सो व्हेन यू क्लिक ऑन द व्यू ऑप्शन इन द व्यूज ग्रुप ऑन द होम टैब टू चेंज टू द डिजायर व्यू और क्लिक ऑन द डिजाइन व्यू और डेटा शीट, डिजाइन व्यू ये वाला होगा और डेटा शीट व्यू ये वाला, ठीक है। ये बॉटम राइट कॉर्नर में होते हैं स्टेटस बार के। आफ्टर दैट हाउ यू कैन क्रिएट अ टेबल, फॉर क्रिएटिंग अ टेबल यू हैव टू क्लिक ऑन द क्रिएट टैब, आफ्टर दैट क्लिक ऑन द टेबल डिजाइन ऑप्शन इन द टेबल ग्रुप, अ न्यू टेबल इज इंसर्टेड इन अ डेटाबेस एंड इट्स ओपन इन द डिजाइन व्यू एंड अ न्यू टैब नेम डिजाइन अपीयर इन द रिपोर्ट, ठीक है। सबसे पहले क्रिएट टैब में जाओगे, उसके बाद टेबल डिजाइन ऑप्शन पे क्लिक करके टेबल ग्रुप के अंदर जाओगे, न्यू टेबल जो है आपकी इंसर्ट हो जाएगी टेबल डेटाबेस में एंड इट्स ओपन इन द डिजाइन व्यू, अ न्यू टैब नेम डिजाइन अपीयर्स इन द रिबन, ठीक है। जिसका नेम डिजाइन होगा वो अपीयर हो जाएगी रिबन पे। देन यू आर गोइंग टू एंटर द फील्ड नेम ऑफ द कॉलम, आफ्टर दैट यूज द फील्ड प्रॉपर्टी पेन टू सेट द प्रॉपर्टीज ऑफ द फील्ड। फील्ड पेन आप यूज करोगे प्रॉपर्टी सेट करने के लिए फील्ड की, और ये 3 to 5 स्टेप्स आप क्या करोगे फॉलो करोगे सारी टेबल्स के लिए। देन प्लेस द कर्सर ऑन द फील्ड टू बी सेट एज द प्राइमरी की एंड क्लिक ऑन द प्राइमरी की ऑप्शन इन द टूल्स ग्रुप ऑन द डिजाइन टैब। यू विल नोटिस दैट अ की सिंबल अपीयर्स नेक्स्ट टू द फील्ड। प्लेस करोगे कर्सर को जो भी फील्ड आपको प्राइमरी की सेट करनी है और क्लिक करोगे प्राइमरी की ऑप्शन पे टूल्स ग्रुप के डिजाइन टैब पे, और आप नोटिस करोगे जो सिंबल अपीयर होगा वो नेक्स्ट फील्ड में आ जाएगा। Then click on the save button on quick access toolbar. Quick access toolbar पे save button आपको मिल जाएगा और आप click कर सकते हो file tab पे और choose कर सकते हो save का option, और आप save कर सकते हो file in an appropriate name या फिर control S shortcut की भी आप यहाँ पे use कर सकते हो। After that these are the steps you can use to create. तो सबसे पहले create पे जाओगी, then you have to click on table design. उसके बाद यहाँ पे फील्ड्स के नाम जो है आप रख सकते हो, एस अंडरस्कोर आई डी, नेम, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस, उसके अंदर डेटा टाइप, कौन कौन से आप डेटा टाइप यूज कर रहे हो, ऑटो नंबर, शॉर्ट टेक्स्ट, डेट टाइम। उसके बाद आपका इस तरीके का लुक आ जाएगा, ठीक है। फील्ड नेम कैन बी यूज अप टू 64 कैरेक्टर, लॉन्ग इंक्लूड स्पेसेस, ठीक है। ये सब करने के बाद आपको की प्राइमरी की सेट करनी है, तो यहाँ पर प्राइमरी की का ऑप्शन होगा, आपको इस पर क्लिक करना है तो वो प्राइमरी की सेट हो जाएगा। सबसे पहले सेलेक्ट करोगे एंड देन यू आर गोइंग टू क्लिक ऑन प्राइमरी की। नाउ एडिंग रिकॉर्ड्स और डेटा इन अ टेबल, हाउ यू कैन ऐड रिकॉर्ड्स और डेटा टेबल। सो आफ्टर क्रिएटिंग द टेबल इन डिजाइन व्यू वी कैन ऐड रिकॉर्ड्स टू इट इन डेटा शीट व्यू। द स्टेप्स टू एंटर रिकॉर्ड्स इन अ टेबल आर एज फॉलोस। फर्स्टली यू हैव टू ओपन द टेबल इन डेटा शीट व्यू। डेटा शीट व्यू में सबसे पहले अपनी टेबल ओपन करोगे, डबल क्लिक करोगी नेविगेशन पेन पे टू ओपन डेटा शीट व्यू। डबल क्लिक नेविगेशन पेन पे करोगे तो ये ओपन हो जाएगा डेटा शीट व्यू पे। उसके बाद आप क्लिक करोगे न्यू ऑप्शन पे रिकॉर्ड ग्रुप में ऑन द होम टैब एंड अ न्यू रिकॉर्ड इज इंसर्टेड इन द टेबल। न्यू रिकॉर्ड जो है इंसर्ट हो जाएगा टेबल के अंदर। देन स्टेप 3 टाइप करोगे वैल्यूज फॉर वेरियस फील्ड इन अ रिकॉर्ड। When you start entering data, a new record get inserted automatically at the end of the table. जैसे आप different values record में डालने start करोगे, you start entering data, तो new record बन जाएगा और insert हो जाएगा automatically table के last।
देन आपको डिलीट कैसे करना है, आप ओपन करोगे टेबल को डेटा शीट व्यू में और फॉलो करोगे ये स्टेप। या तो सेलेक्ट कर लोगे जितनी भी चीज आपको डिलीट करनी है, उसके बाद यहाँ पे डिलीट पे क्लिक कर सकते हो, या आप डिलीट बटन भी प्रेस कर सकते हो उसको डिलीट करने के लिए। देन सॉर्टिंग रिकॉर्ड, सॉर्टिंग में बच्चों आता है असेंडिंग और डिसेंडिंग। पहले सबसे पहले आप सेलेक्ट करोगे, जैसे ई नेम में मुझे सॉर्टिंग करनी है तो मैं वो सारी फील्ड सेलेक्ट करूँ। फर्स्ट स्टेप यू हैव टू सेलेक्ट दैट। सेकेंड स्टेप आप यहाँ पे देख सकते हो असेंडिंग और डिसेंडिंग लिखा है। ओके तो असेंडिंग चाहिए मतलब छोटे से बड़े की ओर, ए बी सी डी लाइक दिस। डिसेंडिंग मतलब उल्टा, जेड वाई एक्स इस तरह चाहिए तो डिसेंडिंग में। ठीक है, सो जैसे आप क्लिक करोगे तो आप सेकेंड इमेज में देख सकते हो रिकॉर्ड हैज बीन सॉर्टेड हियर। ठीक है, नेक्स्ट फील्ड डेटा टाइप। तो डेटा टाइप बच्चों वैल्यूज होती है जो हम यूज करते हैं, राइट। अब उसमें शॉर्ट टेक्स्ट क्या होता है, शॉर्ट टेक्स्ट टेक्स्ट होता है या कॉम्बिनेशन ऑफ टेक्स्ट होता है या नंबर्स का, जो इंक्लूड करते हैं नंबर्स को दैट डू नॉट रिक्वायर कैलकुलेशन और कैलकुलेटिंग। जिसे और इसमें आप क्या कर सकते हो अप टू 255 कैरेक्टर्स ही यूज करोगे। देन लॉन्ग टेक्स्ट, लेंथी टेक्स्ट और कॉम्बिनेशन ऑफ टेक्स्ट एंड नंबर्स अप टू 6399 कैरेक्टर्स आप इसमें यूज कर सकते हो। देन यू हैव नंबर, न्यूमेरिक डेटा यूज इन मैथमेटिकल कैलकुलेशन। जो न्यूमेरिक डेटा मैथमेटिकल कैलकुलेशन में यूज करना चाहते हो जैसे 1, 2, 3, तो ये 16 बिट तक जा सकता है रेप्लिकेशन आईडी के थ्रू। देन यू हैव डेट स्लैश टाइम, डेट एंड टाइम वैल्यूज फॉर द ईयर्स 1000 through 9999, और ये 8 बिट का ही होता है डेट एंड टाइम आपका। देन करेंसी, करेंसी वैल्यू न्यूमेरिक डेटा यूज जो करते हो आप मैथमेटिकल कैलकुलेशन के लिए, ये इन्वॉल्व करते हैं डेटा विद 1 to 4 decimal places, 1 से 4 decimal places के अंदर आप करेंसी, इसके अंदर आप करेंसी यूज कर सकते हो। ठीक है, और इसका साइज आपका 8 bytes होता है सिर्फ। देन ऑटो नंबर, अ यूनिक सिक्वेंशियल इंक्रीमेंटेड बाय 1 नंबर ऑफ रेंडम नंबर असाइंड बाय माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस वेन एवर अ न्यू रिकॉर्ड इज एडेड टू अ टेबल। तो 4 byte, 16 byte इफ सेट टू रेप्लिकेशन आईडी। यस और नो वैल्यूज एंड फील्ड्स दैट कंटेन ओनली वन ऑफ द टू वैल्यूज। एक बिट ही आएगा इसमें, या तो आपका यस आएगा या नो आएगा, इसके लिए वो ज्यादा साइज की जरूरत नहीं होती। ठीक है, अटैचमेंट, फाइल सच एज डिजिटल फोटोज, मल्टीपल फाइल्स कैन बी अटैच पर रिकॉर्ड आप कर सकते हो। एंड दिस डेटा टाइप इज नॉट एक्सेसिबल इन अर्लियर वर्जन ऑफ एक्सेस। अभी ये न्यू वर्जन आया है उसमें आप अटैचमेंट का ऑप्शन भी यूज कर सकते हो अप टू टू जी बी तक आप इसे यूज कर सकते हो। देन वी हैव ओ एल ई ऑब्जेक्ट्स, ओ एल ई ऑब्जेक्ट स्टोर करते हैं पिक्चर, ऑडियो, वीडियो और अदर ब्लॉक बाइनरी लार्ज ऑब्जेक्ट्स अप टू 2 GB। देन वी हैव हाइपर लिंक, टेक्स्ट और कॉम्बिनेशन ऑफ टेक्स्ट एंड नंबर स्टोर्ड as text and use as a hyperlink address up to 8192. each part of the hyperlink data type can contain up to 2048 characters. ठीक है, तो ये इसकी रेंज है, इसके ज्यादा आप यूज नहीं कर सकते। देन द लुकअप विजार्ड एंट्री इन द डेटा टाइप कॉलम इन द डिजाइन व्यू इज नॉट एक्चुअली अ डेटा टाइप। व्हेन यू चूज दिस एंट्री अ विजार्ड स्टार्ट टू हेल्प यू डिफाइन ईदर अ सिंपल और कॉम्प्लेक्स लुकअप फील्ड। ठीक है, या तो सिंपल या कॉम्प्लेक्स लुकअप फील्ड जो है आप डिफाइन करेंगे डिपेंडेंट ऑन द डेटा टाइप ऑफ द लुकअप। ये डिपेंड करता है जितना भी आपने डेटा टाइप लुकअप फील्ड के लिए यूज किया है। के बाद लुकअप विजार्ड, लुकअप विजार्ड एंट्री इन द डेटा टाइप कॉलम इन द डिजाइन व्यू इज नॉट एक्चुअली अ डेटा टाइप। ये डेटा टाइप नहीं है। व्हेन यू चूज दिस एंट्री अ विजार्ड स्टार्ट टू हेल्प यू डिफाइन ईदर अ सिंपल और कॉम्प्लेक्स लुकअप फील्ड। या तो जब आप इसको सेलेक्ट करोगे ये स्टार्ट करेगा आपको डिफाइन करना या तो सिंपल या कॉम्प्लेक्स लुकअप फील्ड। और एक सिंपल लुकअप फील्ड यूज करता है कंटेंट ऑफ अनदर टेबल और अ वैल्यू लिस्ट टू वैलिडेट अ कंटेंट ऑफ अ सिंगल वैल्यू पर रो। एंड अ कॉम्प्लेक्स लुकअप फील्ड अलाउज यू टू स्टोर मल्टीपल वैल्यूज ऑफ द सेम डेटा टाइप इन ईच रो एज वेल। एंड इट्स डिपेंडिंग ऑन द डेटा टाइप ऑफ लुकअप विजार्ड इसका साइज क्या होगा। After that, calculate it. You can create an expression that uses data from one or more field. We can designate different result data type from the expression. And you can create an expression that uses data from one or more fields. You can designate different result data type from the expression itself.
अब यहाँ पे एक टेबल बनी है, स्टूडेंट आईडी है, फील्ड में नेम है, फोन नंबर है एंड एज है, ठीक है। अब हम इससे कीज के बारे में पता करेंगे। सबसे पहले कैंडिडेट की, कैंडिडेट की आर डिफाइंड एज द मिनिमम सेट ऑफ फील्ड्स व्हिच कैन यूनिकली आइडेंटिफाई ईच रिकॉर्ड इन अ टेबल। ये यूनिकली आइडेंटिफाई कर लेती है हर रिकॉर्ड टेबल में, एंड इट इज एन एट्रीब्यूट और सेट ऑफ एट्रीब्यूट दैट कैन एक्ट एज अ प्राइमरी की, ठीक है। ये या तो एक एट्रीब्यूट हो सकता है या सेट ऑफ एट्रीब्यूट, बहुत सारी प्राइमरी कीज को यूज करके यूनिक आइडेंटिटी बनाता है एक रिकॉर्ड में, उसको टेबल के अंदर। दे कैन बी मोर देन वन कैंडिडेट की एज वेल, ठीक है। एक से ज्यादा कैंडिडेट की हो सकती है एक टेबल में, एंड इन द टेबल स्टूडेंट अंडरस्कोर आईडी एंड फोन बोथ आर कैंडिडेट कीज फॉर द टेबल स्टूडेंट। इस वाले टेबल में आप देखोगे तो स्टूडेंट आईडी एंड फोन नंबर बोथ आर कैंडिडेट, एंड कैंडिडेट की कभी नल नहीं हो सकती, एम्प्टी नहीं हो सकती, उसमें एक यूनिक वैल्यू हमेशा होनी चाहिए। देयर कैन बी मोर देन वन कैंडिडेट की, एक से ज्यादा कैंडिडेट की भी आपकी हो सकती है, एंड अ कैंडिडेट की कैन बी अ कॉम्बिनेशन ऑफ मोर देन वन कॉलम, एक से ज्यादा कॉलम का कॉम्बिनेशन भी हो सकता है, ठीक है। देन प्राइमरी की जो होती है ना आपकी, इज अ कैंडिडेट की दैट इज मोस्ट अप्रोप्रिएट टू बिकम द मेन की फॉर द टेबल। मोस्ट अप्रोप्रिएट की जो होती है, जो मेन की बन सके टेबल की, एंड इट इज अ की दैट कैन यूनिकली आइडेंटिफाई ईच रिकॉर्ड इन अ टेबल। सो ये यूनिकली आइडेंटिफाई करती है हर रिकॉर्ड को टेबल में, एंड फॉर द टेबल स्टूडेंट वी कैन सी दैट स्टूडेंट अंडरस्कोर आईडी जो है यहाँ पे मेन की हम मान सकते हैं, क्योंकि इसमें सारी फील्ड यूनिक है हर स्टूडेंट के लिए। देन मॉडिफाइंग टेबल इंसर्टिंग फील्ड, ओपन द टेबल इन डिजाइन व्यू एंड फॉलो द गिवन स्टेप्स टू इंसर्ट अ फील्ड इन द टेबल। अब हम कुछ भी मॉडिफाई करना चाहें, कुछ भी चेंज करना चाहें, तो वो कैसे करेंगे? सबसे पहले आप क्या करोगे, प्लेस करोगे कर्सर को जिस भी फील्ड को आपको मॉडिफाई करना है, और इन विच यू वॉन्ट टू इंसर्ट अ न्यू फील्ड और एनीथिंग, के बाद क्लिक करोगे इंसर्ट पे। इंसर्टर यहाँ पे स्टेप टू में देख सकते हो, इन टूल्स ग्रुप ऑन द डिजाइन टैब, देन अ न्यू रो इज इंसर्टेड। उसके बाद एंटर करोगे फील्ड का नाम, डेटा टाइप एंड प्रॉपर्टीज ऑफ द न्यू फील्ड। अब नीचे वाले में देखो, यहाँ पे डेटा टाइप आपने इंसर्ट किया शॉर्ट टेक्स्ट, ये न्यू फील्ड आपकी आ जाएगी टेबल के, ठीक है। इंसर्ट करने के बाद हमने फादर नेम यहाँ पे लिखा एड्रेस से पहले, और उसका डेटा टाइप हमने दे दिया शॉर्ट टेक्स्ट। देन डिलीटिंग अ फील्ड, हाउ वी कैन डिलीट अ फील्ड। सबसे पहले आप क्लिक करोगे फील्ड पे दैट हैज टू बी रिमूव, जो भी आपको रिमूव करनी है। उसके बाद क्लिक करोगे डिलीट रोज ऑप्शन पे टूल्स ग्रुप के अंदर डिजाइन टैब। सबसे पहले सेलेक्ट कर लिया, जैसे मुझे डेट ऑफ बर्थ डिलीट करनी है, मैंने सेलेक्ट किया, उसके बाद डिलीट रो पे क्लिक किया तो आपको एक पॉपअप आएगा, पॉपअप मैसेज या वार्निंग बॉक्स कह सकते हो, जो आपको से कंफर्म कराएगा कि आप वो परमानेंटली डिलीट करना चाहते हो या नहीं डिलीट करना चाहते हो। करना चाहते हो तो आप येस पे क्लिक करोगे, या मिस्टेकनली आपने क्लिक कर दिया तो आप नो पे क्लिक करोगे। देन दीज आर द फील्ड प्रॉपर्टीज। फील्ड साइज क्या होता है, दिस प्रॉपर्टीज इज यूज टू स्पेसिफाई द मैक्सिमम साइज ऑफ द स्टोर्ड, एंड इट इज अवेलेबल फॉर शॉर्ट टेक्स्ट नंबर एंड ऑटो नंबर डेटा टाइप फॉर्मेट। दिस प्रॉपर्टी स्पेसिफाई द डिस्प्लेज लेआउट ऑफ द फील्ड, एंड इट हैज डिफरेंट ऑप्शंस फॉर नंबर, डेट एंड टाइम। वी कैन से लॉजिकल डेटा एज वेल, एंड यू कैन सेलेक्ट अ प्री डिफाइंड फॉर्मेट फॉर अ predefined format or enter a custom format as well. You can select predefined format, like पहले से defined किया हुआ format भी आप use कर सकते हो, कोई भी दूसरा format अगर आपको use करने custom के लिए आप वो भी use कर सकते हो। Then you have input mask. Input mask is specify the pattern for data to be entered in the field. Specify कर देगा कोई भी pattern जो भी आपको use करना है data के लिए field के अंदर। For example, suppose you want to choose the input mask for the password field, ठीक है, और वो आपको mandatory ही रखना है, so आप क्या करोगे asterisk sign का वहाँ पे use कर सकते हो। Then the caption property specify a label for a field to be displayed as a column heading whenever the table is displayed in data sheet view, it can contain up to 2046 character. So कैप्शन जो भी आपको देना है, प्रॉपर्टी स्पेसिफाई करनी है इन अ लेबल ऑफ अ फील्ड, यू कैन यूज दैट एंड डिस्प्ले कर सकते हो आप कॉलम हेडिंग को जहाँ पे भी आपको चाहिए,
डिस्प्ले करने के लिए डेटा शीट व्यू में, और 2046 कैरेक्टर आप यूज करोगे। देन डिफॉल्ट वैल्यू, डिफॉल्ट वैल्यू मतलब अगर किसी यूजर ने वो वैल्यू यूज नहीं की तो आप एक डिफॉल्ट वैल्यू दे सकते हो, ठीक है। सो यू कैन यूज द डिफॉल्ट वैल्यू प्रॉपर्टी टू स्पेसिफाई अ वैल्यू दैट इज ऑटोमेटिकली एंटर्ड इन अ फील्ड व्हेन अ न्यू रिकॉर्ड इज क्रिएटेड, ठीक है। ऑटोमेटिकली ही वो एंटर हो जाए फील्ड के अंदर जब भी आपको न्यू रिकॉर्ड क्रिएट करना हो। एंड द यूजर कैन ईदर एक्सेप्ट दिस वैल्यू और एंटर अ न्यू वैल्यू। डिफॉल्ट वैल्यू यूजर एज इट इज भी यूज कर सकता है, अगर यूजर को कोई और फील्ड चाहिए तो यूजर उसे ऑल्टर भी कर सकता है। देन वी हैव वैलिडेशन, सो विद द हेल्प ऑफ दिस प्रॉपर्टी यू कैन लिमिट द वैल्यूज दैट कैन बी एंटर्ड इन द फील्ड, ठीक है। लिमिट, आप एक लिमिट लगा सकते हो वैलिडेशन रूल में। एंड इफ अ फील्ड वैलिडेशन रूल इज ग्रेटर देन जीरो, अगर हमें कुछ भी चीज ग्रेटर देन जीरो चाहिए, हम एक नंबर को नेगेटिव वैल्यू के लिए चेक कर रहे हैं, नेगेटिव वैल्यू के लिए कांट बी एंटर्ड इनटू दैट फील्ड, ठीक है। सो हम क्या करेंगे, पॉजिटिव नंबर हर नंबर जीरो से बड़ा होता है, तो हम ये वैलिडेशन रूल लगा देंगे दैट ग्रेटर देन जीरो, ठीक है। देन वी हैव अ वैलिडेशन टेक्स्ट, सो दिस प्रॉपर्टी लेट्स यू कस्टमाइज द एरर मैसेज दैट अपीयर व्हेन यू एंटर अ वैल्यू दैट वायलेट्स द वैलिडेशन रूल। सो जो वैलिडेशन टेक्स्ट होगा वो वार्निंग मैसेज भी हो सकता है या एरर मैसेज भी हो सकता है, जो भी आपको अपीयर कराना हो जब भी आप एंटर करोगे वैल्यू को, दैट वायलेट्स द वैलिडेशन रूल। देन रिक्वायर्ड, यू कैन यूज दिस प्रॉपर्टी टू स्पेसिफाई इफ अ वैल्यू इज रिक्वायर्ड इन अ फील्ड, ठीक है। इसके लिए आप क्या करोगे, यूज कर सकते हो प्रॉपर्टी को स्पेसिफाई करने के लिए कि वैल्यू रिक्वायर्ड है या नहीं। एंड इट एक्सेप्ट टू वैल्यूज, येस, to ensure that the field is not left blank during data entry, or no, the field can be left blank, ठीक है। required है या नहीं है, yes करोगे तो it is mandatory and you need to ensure that the field is not left blank during data entry at all, और no करोगे तो field blank हो सकती है, ठीक है। तो ये आपका second chapter था, I hope everything is clear, thank you.